ये सच है, इंडिया बनेगा सोने की चिड़िया, वह भी 15 मिनट में। आपके 15 मिनट इंडिया को सोने की चिड़िया बना सकते हैं। वैसे तो इंडिया में बहुत सारी प्रॉब्लम है, आपके 15 मिनट इंडिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, जिससे बाकी सारी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएंगी। इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें, नहीं तो आज एक बहुत बड़ा राज आप नहीं जान पाएंगे। इंडिया में हर तरफ प्रॉब्लम है, अस्पतालों में भीड़ है, जिससे गरीबों को इलाज पाने के लिए सरकारी अस्पतालों में 4 से 6 घंटे खड़े रहना पड़ता है। बेरोजगारी इतनी ज्यादा है कि चपड़ासी की नौकरी पाने के लिए लाखों नौजवान अप्लाई करते हैं। बेरोजगारी बढ़ने से क्राइम रेट बढ़ गया है। कुछ हाईवे को छोड़ दें तो सड़कों का बुरा हाल है। पोल्यूशन हमारी जिंदगी को खाए जा रहा है। फूड एडल्ट्रेशन इतना ज्यादा है कि मिठाई, केला, घिया, गोभी, दूध, लगभग हर चीज में मिलावट है और हम पल पल मर रहे हैं। सड़कों पे ट्रैफिक इतना ज्यादा है कि ऑफिस पहुंचना देश के बॉर्डर पार करने जैसा है। एक लोकेलिटी में पानी की समस्या ठीक होती है, वही समस्या दूसरी लोकेलिटी में खड़ी हो जाती है। यही हाल सीवर और सड़कों का है। इन सब समस्याओं की जड़ हमारी तेजी से बढ़ती हुई पॉपुलेशन है। पॉपुलेशन कम होगी तो बिजली, सड़क, पानी कम लोगों तक पहुंचाना पड़ेगा, और जिन तक पहुंचेगा अच्छी तरह पहुंचेगा, जैसे अमेरिका, स्वीडन, फिनलैंड जैसे देशों में है। पॉपुलेशन कम होगी तो फूड एडल्ट्रेशन यानी मिलावट कम होगी, क्योंकि सप्लाई डिमांड को मैच कर देगी। ट्रैफिक कम होगा तब पोल्यूशन कम होगा, कम लोगों को शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाएं देना आसान होगा और सबको दे पाएंगे। इसके लिए हम गुड़गांव में एक नया इनोवेटिव डिसरप्टिव इनिशिएटिव लेके आए हैं, जिसमें आपके दिए गए 15 मिनट देश बदलेंगे। भारत की 130 करोड़ की पॉपुलेशन में गरीबों की 90 करोड़ के आसपास पॉपुलेशन है, जिसकी गति बहुत तेजी से बढ़ रही है। मिडिल क्लास, अपर क्लास में अब 1 या 2 बच्चों का पैटर्न है और वह पॉपुलेशन स्टेबल है। हम ऐसा क्या करें जिससे गरीब तबके की पॉपुलेशन की गति भी मिडिल क्लास की जैसी हो जाए, ताकि वो 1 या 2 बच्चों को ही जन्म दें। इसके 2 प्रोग्राम, चाइना की वन चाइल्ड पॉलिसी या संजय गांधी जी की नसबंदी, दोनों ही भारत में डेमोक्रेसी होने के कारण लागू नहीं हो सकती। तो इसका एक ही सॉल्यूशन है, एजुकेशन। लेकिन इसमें एक समस्या है, अगर 10 बच्चे पैदा होते हैं तो उसमें से 1 या 2 ही एजुकेट होकर मिडिल क्लास की दिशा में बढ़ पाते हैं। हमें एजुकेशन का ऐसा फार्मूला चाहिए जो पॉपुलेशन की गति को मैच कर दे। वह फार्मूला है, मैं पढ़ूंगा, मैं बनूंगा अपने हीरो की तरह। दोस्तों, इंग्लिश का एक शब्द है रोल मॉडल। रोल मॉडल क्या है? भारत से फास्ट बॉलर क्यों नहीं निकलते? पाकिस्तान में फास्ट बॉलर क्यों होते हैं? क्यूबा में बॉक्सर क्यों अच्छे होते हैं? इजराइल में साइंटिस्ट क्यों अच्छे बनते हैं? जवाब है रोल मॉडल। भारतीय क्रिकेट टीम में रोल मॉडल सचिन जी, गावस्कर जी व कोहली जी जैसे बैट्समैन हैं, तो युवा फास्ट बॉलिंग की तरफ अट्रैक्ट नहीं होते। वहीं पाकिस्तान क्रिकेट में रोल मॉडल इमरान खान जी, वसीम जी, शोएब अख्तर, तो वहां हमेशा फास्ट बॉलर की फौज रहती है। इजराइल ज्यूज का देश है और आइंस्टाइन ज्यू थे, इसीलिए आइंस्टाइन उनके लिए सबसे बड़ा रोल मॉडल है। रोल मॉडल किसी भी बच्चे, युवा में वह जोश पैदा कर देता है कि गरीब से गरीब बच्चा भी कम सुविधा में वह काम कर देता है जो अच्छी सुविधा पाने वाले बच्चे वे युवा भी नहीं कर पाते। अब मैं आता हूं गुड़गांव के इनिशिएटिव, मैं पढ़ूंगा, मैं बनूंगा अपने हीरो की तरह। गरीब बच्चों में, युवाओं में रोल मॉडल की भारी कमी रहती है, इसलिए उनके जीवन को दिशा नहीं मिल पाती। गुड़गांव भाग्यशाली है, यहाँ फॉर्च्यून 500 कंपनीज भी हैं, यहाँ हजारों प्राइवेट कंपनीज भी हैं और उसमें जॉब करने वाले आप लोग हैं। वहीं गुड़गांव में लाखों गरीब बच्चे की भी आबादी है। जो बच्चे गुड़गांव के सैकड़ों सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं, उन बच्चों के पास कोई रोल मॉडल नहीं है। लेकिन आप अपने 15 मिनट देकर वह रोल मॉडल बनने का काम कर सकते हैं। आप कोई भी जॉब करते हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता, आप सैकड़ों बच्चों के रोल मॉडल हो सकते हैं अगर उन्हें आपकी कहानी पता चले। चाहे आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो या मैकेनिकल या सिविल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हो, बिजनेसमैन हो, ग्राफिक डिजाइनर हो, चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, MBA हो, प्रोजेक्ट मैनेजर हो, कंसल्टेंट हो, कोई भी फील्ड से हो, टॉप पोजीशन पे हो या फ्रेशर हो, आपके 15 मिनट किसी का जीवन बदल सकते हैं। आपको 15 मिनट में बच्चों के सामने अपनी कहानी सुनानी है, बस इतना करना है। ना जाने कौन सी कहानी किसे इंस्पायर कर दे और किसका लक्ष्य बन जाए।
इस इनिशिएटिव का हिस्सा बनने के लिए परिवर्तनसंघ.com पे अपने आप को रजिस्टर करें। हम आपके 15 मिनट लेने के लिए जल्द आपसे संपर्क करेंगे। धन्यवाद।